सर्दियाँ अभी ठीक से आई भी नहीं, लेकिन क्या बदलते मौसम ने आपको भी बीमार कर दिया है, जैसे बुखार, खांसी, नज़ला और गले का दुखना। तो आइए हम बनाते हैं ऐसी चाय जो इन तमाम मसलों से आराम दे। सबसे पहले 1.5 कप पानी में अपने मुताबिक कम या ज़्यादा ग्रीन टी डालें। फिर इसमें 1 इंच अदरक का टुकड़ा कूट के डालें। फिर इसमें 1 इंच का दालचीनी का टुकड़ा डालें और 2 अदद लौंग शामिल करें। फिर इसको अच्छे से पका के इसका थोड़ा सा पानी सुखा लें कि 1 कप चाय भर के तैयार हो जाए। अब आप इसमें 1 चम्मच होम्योपैथिक सिरप बनफशा शहतूत का शामिल करें। ये सिरप कफ एंड कोल्ड के लिए बहुत बेहतरीन है और आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाता है। अगर आपके पास ये सिरप नहीं है तो आप अपनी चाय में 1 चम्मच शहद और 1 चुटकी काली मिर्च की शामिल कर सकते हैं। बस ये चाय सुबह शाम पिए और नज़ले जुकाम को बोले टाटा बाय बाय और सर्दियों को भरपूर एंजॉय करें।